ये बकरी और इसका बच्चा दोनों मिलकर दिन भर इस गड्ढे को खोदते हैं। फिर गड्ढे में एक मौसम्मी के पेड़ को लगा देते हैं और रोज मौसम्मी के पेड़ पर पानी को डालते हैं। धीरे धीरे पेड़ बड़ा होता जाता है। फिर एक दिन बकरी मौसम्मी को बाजार में बेचने के लिए जाती है और बकरी का बच्चा मौसम्मी के पेड़ की रखवाली करता है। लेकिन तभी एक बंदर आता है और पेड़ से मौसम्मी को खाने लगता है। बकरी बंदर को भगाने की कोशिश करती है, लेकिन बंदर बकरी को उठाकर फेंक देता है, जिससे बकरी के पैर में चोट लग जाती है और पुलिस को तुरंत फोन लगाती है। फिर पुलिस आती है और बकरी के पैर पर पट्टी को बांधती है और उस हरामी बंदर को हथकड़ी पहनाकर जेल ले जाती है। ये क्या अभी तक आप लोगों ने इस बकरी के लिए सब्सक्राइब नहीं किया?